नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नम्रता भदौरिया, इंडियन यूट्यूबर, और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूं एक काढ़ा। और ये इतना अच्छा काढ़ा है, इसको आप यूज करेंगे तो आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, कफ, इन सभी प्रॉब्लमों से छुटकारा मिल जाएगा। और इस काढ़े को आप एक बार बना लीजिए और आराम से इसको सिरप जैसा आप पीजिएगा, तो आपकी सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, कफ सब खत्म हो जाएगा। दोस्तों, जैसा कि बदलते मौसम में बच्चों को, बड़ों को और बूढ़ों को सबको सर्दी, जुकाम, बुखार हो जाता है मौसम बदलने की वजह से। तो इस काढ़े को कोई भी ले सकता है, चाहे छोटे, बड़े, बच्चे, बूढ़े, सब लोग ले सकते हैं इसको। तो चलिए, इसको मैंने कैसे तैयार किया है मैं आपको बताती हूँ। तो चलते हैं हम गैस की ओर। इससे पहले अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों में व्हाट्सएप पे, फेसबुक पर शेयर करना, और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए चलते हैं आगे कैसे काढ़ा तैयार करना है। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने रख दिया है पैन। अब इसमें मैं डाल दूँगी 1 गिलास पानी, यानी कि हमें 1 गिलास पानी ही डालना है। अब इसके बाद हम गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे बिल्कुल, और स्लो करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे लौंग। यहाँ पे मैंने 4 लौंग ली हैं, और ये सर्दी, जुकाम, बुखार के लिए बहुत अच्छा होता है। आपका जो कफ जमा होता है वो कफ को ये पिघलाता है। अब दूसरी चीज़ यहाँ पे मैंने ली है काली मिर्च, यानी कि ब्लैक पेपर। इस काली मिर्च को हम थोड़ा सा दरदरा कूट लेंगे। तो कूट करके डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, इसका पूरा अर्क निकल आएगा इस काढ़े में। तो चलिए मैं कूट लेती हूँ इसको। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने काली मिर्च को कूट लिया है अच्छे से। अब इसमें मैं डाल दूँगी। अब इसके बाद में दोस्तों, ये काली मिर्च भी बहुत अच्छी है, एंटीबैक्टीरियल होता है और आपके सर्दी जुकाम में बहुत ही फ़ायदा करता है। तो ये तीसरी चीज़ यहाँ पे देखिए, ये मैंने लिया है लकड़ी, कौन सी, दालचीनी की। अब दालचीनी की लकड़ी को हम थोड़ा सा ही डालें। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बिल्कुल 2-3 लकड़ी डाली हैं। दालचीनी की लकड़ी आपकी सर्दी जुकाम के कारण होने वाला सिर दर्द जड़ से ख़त्म करेगा। तो दोस्तों, अब इसमें मैंने लिया है ये तुलसी की पत्तियाँ, और ये तुलसी की पत्तियाँ एंटीबायोटिक होती हैं। आपकी सर्दी जुकाम वाले, जो सर्दी जुकाम बुखार के जो बैक्टीरिया हैं उनको ये ख़त्म करेगा, ये तुलसी की पत्तियाँ। अगर तुलसी की पत्ती ना हो आपके पास में तो तुलसी का पाउडर ले लें, मार्केट में आराम से मिलता है, आप ले लें। अब इसके बाद में हमें डालना है यहाँ पे अजवाइन। ये देखिए, अजवाइन आप ज़रूर डालिएगा। अजवाइन बहुत ही अच्छा है, यानी कि जो आपकी सर्दी जुकाम में जो बलगम जम जाता है सीने में, तो उस बलगम को, यानी गले में, सीने में जो बलगम जम जाता है उस बलगम को ये पिघलाएगा अच्छे से और बाहर निकालेगा। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इसमें जिंजर पाउडर। अगर आपके पास में अदरक हो तो आप अदरक भी डाल सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं है तो आप ये जिंजर पाउडर ही डाल सकते हैं, यानी कि अदरक का पाउडर। ये भी मार्केट में आपको आराम से मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच अदरक का पाउडर डाला है, और ये सर्दी, जुकाम, बुखार और जो सर्दी से जो दर्द होता है, दर्द वगैरह रहता है, वो सारा ख़त्म करेगा ये सौंठ। अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा, यानी कि 1/4 चम्मच इसमें मैं डालूँगी हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर आप लोग सभी लोग जानते हैं कि ये एंटीबायोटिक होता है, यानी इसमें जो आइटम पड़ रहे हैं ना काढ़े में, ये सारे आइटम एंटीबायोटिक हैं दोस्तों। जो आपके सर्दी जुकाम में जो बैक्टीरिया होते हैं वो बैक्टीरिया को ये ख़त्म करेगा, ख़राब बैक्टीरिया को। अब इसमें हम डालेंगे छोटी इलायची। छोटी इलायची से आपको होगा ये कि इससे आपका तो एक तो बुखार उतरेगा, दूसरा आपको इससे टॉयलेट होगा तो आपकी जो बुखार की जो तासीर होती है, इससे वो तासीर निकल जाएगी पेशाब के द्वारा। तो इस तरीके से आप इसको तोड़ के थोड़ा सा डाल दें इलायची को। अब इसके बाद में हमें डालना है इसमें गुड़। और दोस्तों, अगर आपके पास में पुराना गुड़ हो तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, अगर नहीं है तो फिर यही गुड़ ठीक है, लेकिन इसमें चीनी बिल्कुल ना डालें। मैं वीडियो में बोल रही चीनी ना डालें, क्योंकि आप लोग फिर कमेंट करते हैं कि चीनी डाल लूँ, ये डाल लूँ, वो डाल लूँ। नहीं दोस्तों, जैसा मैं वीडियो में बताती हूँ आपको उसी प्रकार से आपको नुस्खा यूज करना होगा, तभी आपको ये फ़ायदा करेगा। अब इसको हम खोलने देंगे, और कैसे खोलने देंगे ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ सिम आंच पर। ये देखिए, इतना आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल सिम रखना है और ऐसे में ही पकाना है, तभी जो हमने इसमें सामग्री डाली है उन सभी सामग्रियों के जो तत्व वगैरह हैं सब इसमें अच्छे से निकल आएंगे पानी में। तो ये देखिए, आप सिम आंच पे देख सकते हैं कैसे काढ़ा अच्छे से खोल रहा है, उसमें कलर भी चेंज है। अब इसके बाद में हमें डालना है नमक। नमक आपके पास में काला नमक हो तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आपके पास काला नमक नहीं है तो आप जो नमक सब्जी में खाते हैं वो नमक भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल 1/4 चम्मच नमक डाला है। यहाँ पे मैंने ब्लैक सॉल्ट डाला है।
आप जो आप सब्जी में खाते हैं वो वाला नमक डाल सकते हैं इसमें। तो इसको हम खोलने देंगे। अब इसको भी तब तक खौलाना है जब तक कि इसका पानी आधा ना हो जाए, यानी आधा होने, 1 गिलास पानी डाला था तो आधा गिलास हो जाएगा, तब तक हमें खौलाना है। तो ये लीजिए दोस्तों, यहाँ पे काढ़ा बनके हो गया तैयार। आप देख सकते हैं ये काढ़ा आधा रह गया है। ये देखिए, इसको हम चला के देख लेंगे, ये आधा काढ़ा रह गया है। तो ये तैयार हो गया है काढ़ा। अब इसको हम किसी बर्तन में छान लेंगे इसको। ये देखिए आप कलर देखिए दोस्तों, आज का जो ये नुस्खा है इसको आप ट्राई करना, तो आप देखेंगे सर्दी जुकाम बुखार कफ इतने जल्दी अच्छा होगा। आप एक ही बार पिएंगे तो इसी से आपको आराम मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक बाउल में इसको छान लिया है काढ़े को। अब इसको हम हटा देंगे। अब इसके बाद में आपको कैसे लेना है मैं आपको वीडियो में बताती हूँ दोस्तों। इससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। लाइक कर दिया करिए, इससे मुझे पता चलता है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही है या नहीं आ रही है, और ये बिल्कुल फ्री होता है लाइक करना। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे काढ़ा बन के तैयार हो चुका है। अब इसको मैं एक कंटेनर में कर लूँगी स्टोर करके। ये काढ़ा मैंने अपने घर के लिए बनाया था, इसलिए मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ भी इसको शेयर करें। तो इसलिए दोस्तों मैंने आप लोगों के साथ भी शेयर किया है इस काढ़े को। अब इस काढ़े को आप इस तरीके से किसी बर्तन में, किसी कंटेनर में आप भर के रख लीजिए, या फिर आप किसी शीशी में भर के रख सकते हैं। उसके बाद में जब किसी को भी सर्दी जुकाम बुखार है, तो अगर छोटे बच्चे को आप दे रही हैं तो आप 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर और 1 चम्मच शाम, यानी कि तीनों टाइम आपको देना है बच्चे को। अब अगर जैसे बड़े लोग ले रहे हैं तो बड़े लोग 2 चम्मच सुबह, 2 चम्मच दोपहर और 2 चम्मच शाम को आपको ये काढ़ा लेना है। अब इसके साथ में आपको परहेज करना है। जब आप इस काढ़े को पिएंगे तो इस काढ़े को पी करके आप सो जाइए, यानी कि आप किसी कोई चीज़ ओढ़ के लेट जाइए। तो आप देखेंगे जब आप इसके 2 ही चम्मच लेंगे उसी से आपको काफ़ी आराम मिलेगा। 2 चम्मच काढ़ा आप पिएंगे तो आपके गले की जो खराश वगैरह है, सर्दी है, खराश है, बलगम है, इसमें पूरा आराम मिलेगा। जो नाक से पानी चलता है दोस्तों, जब जुकाम हो जाता है नाक से पानी चलता है, वो तो आपको 2 चम्मच में ही पानी आना बंद हो जाएगा नाक से। तो दोस्तों इस तरीके से इसको आप यूज कीजिएगा, चाहे बड़ा हो, चाहे छोटा हो, चाहे बूढ़ा हो, इससे काढ़े से सबको आराम मिलेगा। और इस काढ़े को आपको गर्म करने की कोई झंझट नहीं है। आप पूरे दिन आप इसको बना के रख लीजिए और पूरा दिन आप 2-2 चम्मच सुबह दोपहर शाम पीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और इससे आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा। आपकी सर्दी जुकाम बुखार, गले की खराश, बैक्टीरिया सारे खत्म हो जाएंगे। इसको काढ़े को पीने के बाद में आपको आधे घंटे तक कुछ भी नहीं खाना है, ना पानी पीना है, ना कुछ खाना है, और ना ही कोई ठंडी चीज़ें खानी है। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।